ये गट के अब ये प्रोडक्ट हमने अपने बेटे के लिए लेके आए हैं, जो कि डॉक्टर कफ, ठीक है। और अब ये प्रोडक्ट एक्चुअली मामा पापा की हैं, खांसी की वजह से, क्योंकि जिस तरह मौसम चेंज हो रहा है तो हमने ये डॉक्टर कफ सिरप लिया है। डॉक्टर ने ये हमें रिकमेंड किया है ताकि हम ये पिएं। खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी, हर किस्म की खांसी और गले का इन्फेक्शन, जो लोग सिगरेट पीते हैं वो भी ये यूज़ करके अपनी खांसी को इजीली रिड्यूस कर सकते हैं और ख़त्म कर सकते हैं। ये आपको 2 शीशियाँ पीनी पड़ेंगी, सुबह दोपहर शाम। आधी बोतल आपने सुबह और आधी बोतल दोपहर को, आधी बोतल शाम को, यानी कि 2 बोतलें आपको पीनी पड़ेंगी ये फिर, और आप ये ठीक हो जाओगे। आज़ी जी दिखाओ। हाँ ये देखो आज़ी जी आपको दिखा रहा है। इधर तो आज़ी जी आप भी तो देखो ना, इधर मेरा बेटा। ये क्या है, किसके लिए ये? ना उतार इसको। डॉक्टर कफ ये आज हम कोई काफ़ी सारी मेडिसिन लेके आए हैं, तो सारी मेडिसिन हम आपको 1 बाय 1 करके शेयर करेंगे। आज़ी जी बताओ इनको, कहो थंब अप कर दो, इनको किसी कर दो ना, एक किसी कर दो वीडियो के अंदर, इस वीडियो के अंदर ये जो देख रहे हैं उनको हाँ हाँ करो ऐसे, हाँ ऐसे ऐसे ऐसे। चलो जी, हम अगली वीडियो पे मिलते हैं आपके साथ। और आप ये, मैं रैपर भी आपको दिखा रहा हूँ, ये रैपर बोल्टन एंड डॉक्टर कॉफ, ये ज़रूर याद रखना आपने, ठीक है। और ये खांसी के लिए बेस्ट सिरप है।